इस स्कूटी का इंजन करीबन 5 से 6 महीने पहले हुआ था और आप इसकी कंडीशन देख सकते हैं। एक तो पूरी इंजन पे लीकेज ही लीकेज है, प्लस इसके टाइमिंग चेन ना डाल के इसके अंदर हेड की जो डबल पैकिंग वो लगा दी गई है ताकि टाइमिंग चेन के अंदर प्ले आ जाए। हेड की रबर पुरानी लगा दी है और इसके अंदर पिस्टन की कंडीशन देखें आप, क्या पिस्टन की कंडीशन है, बिल्कुल बहुत बुरी तरीके से सीज मारा हुआ है पिस्टन। कोई कह नहीं सकता कि 5-6 महीने इस इंजन का काम हुआ है। और तो और इसके गियर बक्से के अंदर भी बहुत ज़्यादा चाल है। प्लस इसके जो वाल के जो सील है बहुत बुरी तरीके से कटे हुए हैं। हेड से बहुत गंदा ऑयल उठा रहा था जिसके कारण हमारी गाड़ी में व्हाइट स्मोक देखने को मिल रहा था। क्लच